भाजी तोरे बहुत तेज खांसी है, तू ऐसे लेटे रहा, हम जाती डॉक्टर को बोला क्या खांचा ना। अरे यार बाबूजी कहाँ गए? अरे यार तू यहाँ क्या कर रहा है? चला जल्दी तू यहाँ। ऐसे तो लेटे रहा, हम डॉक्टर को बुला के लेके आवा थे। करेगा हाँ जल्दी, हाँ जल्दी आवे जल्दी आवे, हमें जल्दी। अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। देखा डॉक्टर साहब बहुत बाबूजी बहुत और खांसी आ। अरे यार अब कहाँ गए बाबूजी हमारे? अरे यार बाटे यार यहाँ क्या कर रहा था तू? चला इनका उठावा जल्दी, उठावा चल, ऐसे उल्टा लेटावा इनका। सुई लगाओ डॉक्टर साहब, जल्दी सुई लगावा, नहीं तो भाई फिर खा दिए। जल्दी लगाओ सुई, जल्दी सुई लगाओ डॉक्टर साहब जल्दी। अरे यार आप कहाँ गए? अरे तू उनके ऊपर क्या करता है? उतरा जल्दी। डॉक्टर साहब जल्दी सुई लगाओ, सुई लगाओ डॉक्टर साहब जल्दी, जल्दी लगने खा। आप कहाँ गए यार बाबूजी हमारे? यार तुम्हारे बाबूजी बार बार गायब हो रहे हैं, अब हमारे बस की बात नहीं। अरे डॉक्टर साहब अरे नहीं अब हमारे बस की बात नहीं। चलो यार तुम चलो। अरे नहीं अब, अरे अब नहीं।